ऐसा ना हो कि तुम्हारी मौत आ जाए और तुम गुनाहों की हालत में मर जाओ। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون وقال تعالى وذروا ظاهر الإثم وباطنه صدق الله العظيم عن سفيان بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك قال قل آمنت بالله ثم استقم أو كما قال عليه الصلاة والسلام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم कई घंटे से माशाल्लाह आपका जलसा चल रहा है और तीन उलमाए किराम के बयानात गालिबन तीन हुए या चार हुए होंगे आपके सामने हुए, बहुत मोतबर और मोहतरम उलमा के बयानात हज़रत मौलाना इस्लामुल अक़दस साहब दामत बरकातुहु हमारे अज़ीज़ हज़रत मौलाना मुफ्ती हुसैन अहमद साहब दामत बरकातुहु इन हज़रात से तो आप वाकिफ़ भी हैं और फ़ायदा भी पहुँचता है और अभी आखिर में जो आपके महबूब मुकर्रर तकरीर फरमा रहे थे उसके अलावा भी बहुत सी बातें जलसा चलाने वालों की ज़बान से और दूसरे लोगों की ज़बान से दीनी बातें सुनने में आई। अब जलसा ख़त्म होना है तो आपसे एक दो बातें करनी है। बुनियादी बात यह है कि जलसे हम मदरसों वाले करते हैं और उसके बहुत से मकसद होते हैं, उनमें से जिस मकसद का ताल्लुक आपसे है वो ये है कि आप मदरसे के जलसे से अपना हिस्सा वसूल करके जाएं, फ़ायदा उठा के जाएं। यानी जो उलमा बयान करने के लिए आए हैं तो उनके बयानात से आप अपनी ज़िंदगी के लिए कुछ हासिल करके जाएं और उसका की पहचान ये होनी चाहिए कि जब आपने जलसा सुना हो तो उसके बाद अगला जब दिन आए तो आपकी ज़िंदगी में कोई फ़र्क हो, कोई तब्दीली हो।
جلسے سے پہلے اگر آپ کی زندگی میں کوئی خرابی تھی، کوئی گناہ ہو رہا تھا، کوئی غلطی ہو رہی تھی، تو جلسے کے بعد وہ چھوٹنی چاہیے، بدلنا چاہیے، یہ سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اگر اب تک آپ کے ذہن میں اتنے واضح طور پر نہیں تھی یہ بات، تو اب سمجھ لیں جو علماء نے آپ کے سامنے بیان کیے ہیں۔ آپ یاد کریں مولانا اسد صاحب نے کیا کیا، مولانا حسین صاحب نے کیا کیا، مولانا امین صاحب نے کیا کہا، فلاں نے کیا کہا، میری زندگی سے اس میں سے کس چیز کا تعلق ہے، اور میں اپنی زندگی میں عملی طور پر ان میں سے کس کام کو کر سکتا ہوں۔ بات اصل میں یہ ہے کہ ہم لوگوں کی زندگی جس طرح گزر رہی ہے وہ پوری طرح ٹھیک نہیں ہے، اور اس کی دلیل میں بتاؤں، آپ سے اگر سوال کریں کہ اللہ کی طرف سے ہمارا وقت کب آنے والا ہے، موت کب آنے والی ہے تو پتہ نہیں نا، لیکن یہ سوچ کر بتائیں، آپ سے میں سوال کر رہا ہوں کہ کیا ہم میں سے کوئی آدمی یہ یقین رکھتا ہے کہ اگر ابھی موت آ گئی تو وہ سیدھا جنت میں چلا جائے گا؟ اپنے بارے میں ہر آدمی سوچے کہ میں جیسی زندگی گزار رہا ہوں، اگر میری موت ابھی آ جائے، کوئی موت گالی تو ہے نہیں اور کہنے سے بھی نہیں آئے گی، وہ تو اپنے وقت پہ آئے گی، لیکن روکنے سے رکے گی بھی نہیں، جو وقت ہے مقرر اس پہ آ کے رہے گی، اور اس کا پتہ بھی نہیں ہے کہ وہ ہمارا وقت کب مقرر ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم یہاں سے اپنے پاؤں سے چل کے نہ جائیں، اٹھا کر لے جائے جائیں، ہمارا وقت اگر آ گیا ہو تو۔ ایسے میں سوچنے کی ضرورت ہے کہ اگر اچانک ابھی ہمارا بلاوا اللہ کے یہاں سے آ جائے تو کیا ہم سیدھے جنت میں جانے کے لائق زندگی گزار رہے ہیں؟ مجھے بتائیے کیا ایسا ہے؟ آپ میری بات نہیں سمجھ رہے ہیں؟ کیسا لگتا ہے، یقین ہے کہ سیدھے جنت میں چلے جائیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہوگا؟ ہمارا خیال یہ ہے کہ ہم میں سے ہر آدمی یہ سوچ رہا ہے کہ میری زندگی تو ایسی نہیں ہے کہ میں سیدھا جنت میں چلا جاؤں۔ اچھا، ہم سب مسلمان ہیں، ہمیں یہ بات تو معلوم ہے نا کہ اللہ کے یہاں رہنے کی دو ہی جگہیں ہیں، ایک تو جنت ہے جو ہم سب مانگتے ہیں اللہ سے، اور اللہ ہم سے ہم دعا کرتے ہیں اللہ ہم سب کو عطا فرمائے، ہمیں، ہمارے گھر والوں کو، ہماری نسلوں کو، ہمارے تمام متعلقین کو اللہ تعالیٰ جنت سیدھے سیدھے عطا فرما دے، یہ ہماری تمنا بھی ہے، دعا بھی ہے، اللہ قبول فرما لے۔ لیکن یہ بھی معلوم ہے کہ جنت کے علاوہ اللہ کے یہاں رہنے کی ایک جگہ اور بھی ہے، اسے کیا کہتے ہیں؟ دوزخ کہتے ہیں، جہنم کہتے ہیں۔ وہ رہنے کے لائق جگہ ہے، وہ تکلیف کی جگہ ہے، وہ عذاب کی جگہ ہے، وہ ذلت کی جگہ ہے، وہ اندھیرے کی جگہ ہے، وہ گھٹن کی جگہ ہے، وہ بدبو کی جگہ ہے، وہ اللہ کی ناراضی کی جگہ ہے۔ وہاں جانا تو خیر بہت ہی مشکل بات ہے، قریب سے گزرنے کی بھی ہمت ہماری نہیں ہے، اللہ ہمیں بچائے رکھے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی یہ بتا رکھا ہے کہ دیکھو جنت پاک جگہ ہے، یہاں پاک آدمی آ سکتا ہے، تو تمہیں اگر جنت میں آنا ہے تو دنیا میں ایسی زندگی گزارو جسے پاک زندگی کہا جائے، صاف زندگی کہا جائے، اور اگر کوئی غلطی ہو جائے تو پاک کر لو اپنے آپ کو توبہ کر کے، ایسا نہ ہو کہ تمہاری موت آ جائے اور تم گناہوں کی حالت میں مر جاؤ۔ اگر تم گناہوں کی گندگی اور ناپاکی اپنے ساتھ لگا کر لائے تو پھر سیدھے جنت میں نہیں جا پاؤ گے، اس لیے کہ جنت تو پاک جگہ ہے، تو پھر تمہیں پاک کرنے کے لیے کہیں اور بھیجنا پڑے گا، اور کہیں اور جانے کی تمہاری ہمت نہیں ہے۔ لہذا سیدھا راستہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو دنیا ہی میں ٹھیک کر لو۔ اچھا، کب ٹھیک کرنا ہے؟ ایک سوال یہ ہوگا نا کہ کب ٹھیک کرنا ہے، تو میں آپ سے ایک سوال بے تکلفی سے کروں، حالانکہ میں پہلی بار آیا ہوں، لیکن ایسی باتوں میں بے تکلفی کی گنجائش ہے، دین کی باتوں میں، کہ کب بدلنا ہے، اپنے آپ کو کب ٹھیک کرنا ہے، اس کا جواب ہم دیں گے
पहले हम आपसे पूछते हैं कि आपका मरने का प्रोग्राम कब है, क्या ख्याल है? सही लग रहा है ना सवाल? गलत सवाल तो नहीं है। जवाब क्या है? जवाब ये है कि मरना हमारे हाथ में नहीं है और हमें पता भी नहीं है, पहले से बताया भी नहीं जाएगा कि तुम्हारी मौत फला दिन आ रही है। इसका मतलब यह है कि अभी भी आ सकती है, तो इसका मतलब ये निकला अभी बदलना है अपने आप कि अगर आज ही फरिश्ता आ जाए तो जन्नत में जा सके। अल्लाह ने इसको आसान कर दिया हमारे लिए। अगर हम बुरे हैं, हमसे गुनाह हो रहे हैं और हम अपने आप को बदलना चाहते हैं तो अल्लाह ने बहुत आसान कर दिया, मेरे सामने आकर तौबा मांग लो, तौबा कर लो, मैं माफ़ कर दूंगा, तुम ठीक हो जाओगे, साफ हो जाओगे। जैसे कपड़ा गंदा होता है आप धो लेते हैं साफ हो जाता है, बदन गंदा होता है आप नहा लेते हैं साफ हो जाता है, इसी तरह गुनाह होने की वजह से जो गंदगी आई अल्लाह ताला कहते हैं कि तुम तौबा कर लो, माफ़ कर देंगे, आसानी से माफ़ कर देंगे। तो एक बात तो ये हुई हमारी आपसे कि हम सब ये इरादा कर लें कि हम इंशाल्लाह अपने आप को बदलेंगे। ठीक है भाई, बदलने का मतलब क्या होगा ये भी समझ लें। ये ना सोचें कि ये इतने बड़ा मजमा जो है इस मजमे से कहा जा रहा है, हमसे नहीं कहा जा रहा है। हर आदमी ये सोचकर सुने कि मुझसे कहा जा रहा है और कोई नहीं है, मैं अकेला हूँ, मुझसे कहा गया है। बदलना है अपने आप को इंशाल्लाह, मैं भी इरादा करूं और आप भी इरादा करें। बदलने का फिर क्या मतलब होगा? बदलने का मतलब होगा जो जो गड़बड़ हमारी ज़िंदगी में अब तक चल रही है उसे छोड़ना है, जो गुनाह अब तक हो रहा है उसे छोड़ना है। अब इस पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि ये गड़बड़ और ये गुनाह और ये बुराई क्या है। तो यूँ समझ लें कि अल्लाह ताला ने हमें ईमान दिया है, मुसलमान बनाया है, कलमा पढ़ने की तौफीक दी है। तो अल्लाह ताला मुसलमान को कैसा देखना चाहते हैं, अल्लाह को कैसा मुसलमान पसंद है? अल्लाह ताला को जो मुसलमान पसंद है वो है कि जो अल्लाह के साथ भी अपना मामला ठीक रखे और अल्लाह के बंदों के साथ भी अपना मामला ठीक रखे। अगर कोई मुसलमान पक्का नमाजी बन जाए, पांचों वक्त की नमाज पढ़े, मस्जिद में बार बार जाए, मगर अल्लाह के बंदों के साथ उसका मामला ठीक ना हो, वो लोगों को सताता हो, वो लोगों का पैसा दबाता हो, वो लोगों के साथ वादा खिलाफी करता हो, वो झूठ बोलता हो, वो लोगों की बेइज्जती करता हो, वो दूसरों की बुराई करता हो, वो जुल्म करता हो, वो इस तरह बंदों को सताता हो, तो वो अल्लाह के नज़दीक पसंदीदा और अच्छा आदमी नहीं है। अल्लाह ताला ने जन्नत को ऐसे लोगों के लिए नहीं रखा। कुरान करीम की एक आयत है, ज़रा आप उस पर गौर करें तो समझ में आएगी बात। अल्लाह ताला ने तरगीब दी है, शौक़ पैदा किया है जन्नत में जाने का। वसारिउ इला मग़फिरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्दुहा समावातु वल अर्द। चलो तेज़ी से चलो, दौड़ो ऐसी जन्नत की तरफ, ऐसी मग़फिरत की तरफ जो तुम्हारे रब की तरफ से होगी, और उस जन्नत की तरफ जिसकी कुशादगी, जिसकी गोया गुंजाइश ज़मीन व आसमान के बराबर है, वो तैयार की गई है मुत्तकियों के लिए। वो इद्दत लिल मुत्तकीन। तो ये अल्लाह ताला फरमाने के जन्नत की तरफ चलो। हम सब जाना चाहते हैं ना जन्नत की तरफ। यहाँ एक बात मैं और याद दिला दूं कि जन्नत जो है वो हम सब का असली वतन है। अजीब बात है, मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ मज़हबों को मानते हैं, लेकिन अलग अलग मज़हबों को मानने वाले भी जन्नत का तसव्वुर रखते हैं। हमारे हिंदू भाई कहते हैं स्वर्ग, वो स्वर्ग में जाना चाहते हैं, नरक में कोई जाना नहीं चाहता। हम भी दोजख में नहीं जाना चाहते बल्कि जन्नत में जाना चाहते हैं। बात क्या है कि हमारे जो असल बाप थे शुरू में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, उनको अल्लाह ताला ने जन्नत में पैदा किया था और जन्नत से यहाँ भेज दिया था। तो असली वतन क्या हुआ? जन्नत। असली वतन में जाने को तो हर आदमी का जी चाहता ही है, ये फितरी बात है। और हमारे ज़माने में साइंस का ये ज़माना है, तो साइंसदानों ने इस बात को अपने अंदाज से समझाया। अभी दो चार साल पहले एक साइंसदान
का इंतकाल हुआ है, जो साइंस की दुनिया में बहुत बड़ा नाम बन गया था, स्टीफन हॉकिंग, अमेरिका का साइंसदान, आप लोगों ने पढ़ा होगा जो कॉलेज में पढ़ा। तो स्टीफन हॉकिंग जो है उसकी, बेटे ये छोड़ दो, हो गई वीडियो, देख लिया इनको सबने, माशाल्लाह ये हाफिज बने। स्टीफन हॉकिंग ने जो रिसर्च पेपर लिखे, बड़ा साइंसदान है वो, उसने एक रिसर्च पेपर में लिखा है कि मैंने दुनिया का, जमीन का मुताला किया, स्टडी किया जमीन को और इंसान को। तो मेरी समझ में ये आता है कि ये इंसान यहाँ का रहने वाला नहीं है, इस जमीन का रहने वाला नहीं है, स्टीफन हॉकिंग कह रहा है, बल्कि ये कहीं और रहता होगा, जहाँ की ग़िज़ाएं, खाना पीना जहाँ का, और जहाँ के मौसम इसके मिजाज के मुआफिक होंगे। मगर वहाँ इससे कोई गलती हो गई, शायद वहाँ कोई ताकत थी, उसने इसको यहाँ फेंक दिया ज़मीन पर। ये वो कह रहा है जो साइंसदान है और जो मज़हब को नहीं मानता, एथिस्ट है, मुल्हिद है, खुदा को नहीं मानता, मज़हब को नहीं मानता, मगर वो अपनी रिसर्च से ये कह रहा है। वो ये कहता है कि असल में मेरी समझ में ये बात इसलिए आई है कि मैं ये देखता हूँ कि दुनिया में इंसान के अलावा जितने जानदार रहते हैं, जितने भी जानवर हैं, वो दुनिया की सारी ग़िज़ाएं जो उनके खाने की हैं ऐसे ही खा लेते हैं, कोई परेशानी उनको नहीं होती। जो पत्ते खाने वाले जानवर हैं पत्ते खा लेते हैं, जो दाने खाने वाले जानवर हैं वो दाना खा लेते हैं, और जो गोश्त खाने वाले जानवर हैं वो गोश्त खा लेते हैं, जैसे पैदा हुआ वैसे ही खा लेते हैं। जानवर कभी भी पत्तों को काटते नहीं, धोते नहीं, पकाते नहीं, मिर्च मसाला नहीं मिलाते, गोश्त को नहीं इसी तरह पकाते, बल्कि जो उसको खाना है ऐसे ही खा लेता है। और इंसान का हाल ये है कि अगर इसे गोश्त खाना है तो उसमें मसाला डालेगा, सब्ज़ी खानी है तो उसमें मसाला डालेगा, तेल डालेगा, इसी तरह गल्ला खाना है तो ऐसे नहीं खाएगा, उसको पीसेगा, रोटी बनाएगा तब खाएगा। तो दुनिया की जितनी फूड्स हैं, जितनी ग़िज़ाएँ हैं, वो इस इंसान के मिजाज के पूरी तरह मुआफिक नहीं है, इसको सूट नहीं करती, ये उनको अपने मिजाज के मुताबिक बनाने की कोशिश करता है तब खाता है, बाकी जानवर ऐसे ही खा लेते हैं। एक बात, दूसरी बात, दुनिया के जितने मौसम हैं तो वो मौसम इंसान को सूट नहीं करते, बाकी सबको मुआफिक आते हैं। कोई भैंस कपड़े नहीं बनाती, कोई बैल आपने कपड़े की दुकान पर कभी नहीं देखा, जैसा मौसम होता है वैसा झेल लेते हैं। धूप में जाना हो धूप में चले जाते हैं, बारिश हो जाए भीग लेते हैं, और सर्दी के मौसम में उनका मालिक अंदर बिठा देता है, बाकी ये कि कहीं भी खड़ा कर दे गुजारा कर ही लेते हैं वो। लेकिन इंसान का मामला ये है कि अगर गर्मी हो तो इसे ठंडक की चीज़ें चाहिए, पंखा चाहिए, एसी चाहिए, और अगर सर्दी हो तो इसे गर्मी का गर्म चीज़ें चाहिए सर्दी से बचाव के लिए। तो पता ये चलता है कि दुनिया के मौसम भी इसके मिजाज के मुआफिक नहीं हैं और दुनिया की ग़िज़ाएँ भी इसके मिजाज के मुआफिक नहीं हैं। तो इससे मेरी समझ में आता है कि ये इंसान इस ज़मीन का रहने वाला नहीं है, ये कहीं और रहता था जहाँ की ग़िज़ाएँ और जहाँ का मौसम इसके मिजाज के मुताबिक था। ये मैंने अखबार में पढ़ा उसके इंतकाल के बाद, मैं नहीं जानता था उसको, जब उसका इंतकाल हुआ तो अखबार में जो मज़ामीन आए उनमें ये बात थी। तो जब हमने ये बात पढ़ी तो फौरन कुरान करीम की आयत जहन में आई कि वो बेचारा 1400 साल के बाद तहकीक करके ये बात कह रहा है। चलो ज़हीन आदमी था वो भी पहुंच गया कहीं ना कहीं, लेकिन कुरान ने पहले बता दिया था कि अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में बताया था कि ये शैतान जो है इससे बचे रहना, जन्नत से निकाल ना दे तुम्हें, फला युख्रिजन्नकुमा मिनल जन्नत फतश्का, उसमें अल्लाह ने फरमाया था इन्नलका अल्ला तजुअ फीहा वला तअरा व अन्नका ला तज़मअ फीहा वला तज़हा, कि जन्नत में तुम्हें ये नेमत हासिल है कि न यहाँ भूख का मसला है, न प्यास का, न धूप का, न लिबास का, ये चारों मसले हल हैं जन्नत के अंदर। तो वही बात वो कर रहा है जो तहकीक करके रिसर्च पेश कर रहा है। तो पता ही चलता है कि जन्नत हमारा असली वतन है, लिहाजा हम जन्नत में जाना चाहते हैं। लेकिन अब आप अंदाज़ा करें कि अल्लाह ताला जन्नत
में जाने के लिए हमारे अंदर क्या सिफात देखना पसंद करते हैं। अल्लाह ने फरमाया कि जन्नत तैयार की गई है लिल मुत्तकीन, मुत्तकियों के लिए, यानी अल्लाह से डरने वालों के लिए। अब ये अल्लाह से डरने वाले कैसे होते हैं? अल्लाह से डरने में बहुत सारे काम करने पड़ेंगे, लेकिन थोड़ी सी पहचान बता रहे हैं। तो पहचान के तौर पे बताया अल्लज़ीना युन्फिकून फिस्सर्राई वद्दर्रा। पहली पहचान तो उनकी ये है कि वो जो अल्लाह से डरते हैं वो खर्च करते हैं तंगी में भी और कुशादगी में भी, यानी उनके पास पैसा कम हो तब भी खर्च करते हैं और ज़्यादा हो तब भी करते हैं। अब आप गौर करें कि अल्लाह ताला जन्नत में बुला रहे हैं और ये फरमा रहे हैं कि जन्नत है मुत्तकियों के लिए, और मुत्तकी कौन है जो खर्च करते हैं पैसा, किस पर? जिस पर करना चाहिए, अपने घर वालों पे खर्च करते हैं, गरीबों पे खर्च करते हैं, मेहमानों पे खर्च करते हैं, मरीजों पे खर्च करते हैं, मुस्तहिकों पे खर्च करते हैं, जहाँ खर्च करने का मौका है वहाँ करते हैं। तो पहला मिजाज या पहली पहचान ये बताई कि मोमिन या मुत्तकी आदमी जो अल्लाह से डरने वाला है वो खर्च करता है। अब आप अंदाज़ा लगा लें कि अगर कोई मुसलमान पैसा बचा बचा के रखे, उसके सामने एक गरीब आदमी मर रहा है, गरीब आदमी बीमारी से परेशान है, एक गरीब आदमी के घर में आग लग गई है, एक गरीब आदमी की दवा का इंतज़ाम नहीं हो रहा है, और आपने पैसा बचा के रख रखा है, तो इसका मतलब ये कि आप अल्लाह से नहीं डरते, आप मुत्तकी नहीं हैं, आप जन्नत में जाने का हकदार अपने आप को नहीं दिखा रहे हैं। एक पहचान और अजीब बताई, वल काज़िमीन अल गैज़ा, और मुत्तकी वो हैं जो गुस्से को पी लेते हैं। क्या ख्याल है? देखा है कितने मुसलमान गुस्से को पीते हैं आपस में? आपस में जब लड़ाई होती है तो देखा है कुछ गुस्सा पीने वाले लोग? बहुत मुश्किल से मिलेगा। रोजाना गुस्से की बुनियाद पर घरों को खराब करते हैं। घर में बीवी से जरा सी गलती हो गई, जनाब को गुस्सा आ गया, वहीं लड़ाई हो गई, नहीं होती। बच्चों पे गुस्सा आता है, बच्चों को मार देते हो। रिश्तेदारों पे गुस्सा आता है, उनसे लड़ाई कर लेते हो। तो गुस्सा पीने वाला मुत्तकी होता है, गुस्से को दिखाने वाला, गुस्से की वजह से लड़ने वाला, ये मुत्तकी नहीं है, ये जन्नत का ज्यादा हकदार नहीं है। मुसलमान जरा गौर करें कहाँ खड़े हैं। आगे फरमाया वल आफीन अनिल नास, और मुत्तकी वो होते हैं जो लोगों को माफ करते हैं। अगर किसी से गलती हो जाए तभी तो माफ करने का नंबर आएगा। अब अगर किसी से गलती हो जाए और वो माफी भी मांगने लगे तो क्या माफ नहीं करना चाहिए? लेकिन ज्यादातर लोग वो हैं कि अगर वो ताकत में है तो माफ नहीं करेंगे, कमज़ोर हैं तो माफ़ कर देंगे, मगर ताकत वाला माफ़ नहीं करता हमेशा। कितनी ख़राब बात है। और आगे फरमाया वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, और अल्लाह ताला अच्छा अमल करने वालों को पसंद करते हैं, एहसान करने वालों को पसंद करते हैं। अगर किसी आदमी से आपके साथ कोई ज्यादती हो गई तो उसे माफ़ कर दो, और उससे भी आला दर्जा कि उसके साथ अच्छा सलूक करो। यहाँ पर मुफस्सिरीन एक वाक़या नकल करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हज़रत हसन या हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हुम इनमें से कोई थे और खाना खा रहे थे। अब आप देखें कितनी बड़ी शख्सियत थी, खाना खा रहे थे, बांदी खाना लेकर आ रही थी। बांदी बेचारी नौकरानी से भी नीचे उसकी हैसियत होती थी। वो शोरबा लेकर आई प्याले में और जल्दी में हजरत के ऊपर ही गिरा दिया उसे। आप सोचें आपकी नौकरानी से अगर शोरबा गरम गरम आपके ऊपर गिर जाए तो आपके गुस्से का क्या आलम होगा, और फिर उसका क्या हाल होगा उस नौकरानी का। हजरत को भी गुस्सा आया, जाहिर है जब गरम गरम शोरबा गिरा तो गुस्सा तो आया, गुस्से से उसकी तरफ देखा तो उसने फौरन पढ़ दी आयत वल काज़िमीन अल गैज़ा, अल्लाह से डरने वाले गुस्से को पीते हैं। तो फौरन गुस्सा खत्म हो गया। उसने अगला टुकड़ा पढ़ दिया वल आफीना अनिल नास, लोगों को माफ भी करते हैं। तो हजरत ने हंस के कहा कि चल माफ भी कर दिया। उसने आगे पढ़ा वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह एहसान करने वालों को पसंद करता है। कहने लगे जा आजाद भी कर दिया, गलती करके आजादी मिल गई बजाय सजा मिल गई।
ये मुसलमान का किरदार है, ये अल्लाह से डरने वालों का किरदार है, ये जन्नत में जाने का जो हकदार है मुसलमान उसका किरदार है। आगे फरमाया वल्लज़ीना इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन औ ज़लमू अन्फुसहुम ज़करुल्लाहा फ़स्तग़फ़रू लिज़ुनूबिहिम। ईमान वाले और मुत्तकी लोग, जन्नत में जाने के हकदार लोग वो हैं कि जब उनसे कोई गुनाह हो जाता है, बेहयाई का काम हो जाता है, गलती हो जाती है, या अपने ऊपर कोई ज्यादती कर लेते हैं, यानी छोटा बड़ा गुनाह कर लेते हैं, तो फौरन अल्लाह को याद करते हैं और अपने गुनाह की अल्लाह से माफ़ी मांगते हैं। ये ख़ास बात है समझने की। हम लोग इंसान हैं, हमसे गलतियां होती हैं, लेकिन गलती होने के बाद अल्लाह से माफ़ी तो मांग लेनी चाहिए, हम माफ़ी भी नहीं मांगते। ये ऐसा है जैसे कपड़े गंदे होने के बाद धोते भी नहीं। अगर कोई आदमी कपड़ा गंदा होने के बाद धोए नहीं तो क्या होगा, उसका कपड़ा गंदे पर गंदा होता चला जाएगा, काला हो जाएगा। तो इसी तरह से हम लोगों ने अपना हाल कर रखा है, गलतियां होती हैं, गुनाह होते हैं और हम ऐसे ही रहते हैं, तो कैसे जन्नत में जाएंगे। तो बात वहीं जाएगी कि अल्लाह ताला हमें जन्नत में बुला रहे हैं, मगर ये चाहते हैं कि साफ और पाक होकर रहो ताकि जन्नत में आ सको। जन्नत पाक लोगों की जगह है। तो अल्लाह ताला ये चाहते हैं कि अच्छा मुसलमान वो है जो अल्लाह के बंदों के साथ भी और अल्लाह के साथ भी सही मामला करे। अब आप गौर करें कि ये मामला करना कैसे आएगा, इसके लिए हम क्या करते हैं। सुबह से शाम तक आपका जो 24 घंटे का टाइम टेबल है उसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं, आपका जो भी काम है, सुबह को आप उठते हैं और उसके बाद नाश्ता वाश्ता करते हैं, फिर अपने काम पर जाते हैं, फिर दोपहर को खाना खाते हैं, फिर शाम को घर आके फिर खाना खा लेते हैं और उसके बाद सो जाते हैं, बीच में दो चार बातें कर लेते हैं या एक दो घंटे अपने दोस्तों के साथ गुजार लेते हैं। यही टाइम टेबल चल रहा है ना ज़्यादातर, इसके अलावा तो नहीं है ना। इसमें कहीं है ये बात कि जन्नत में जाने की तैयारी भी की जाए, क्या ख्याल है। इस सुबह से शाम तक के जो काम हैं आपके, उनमें कुछ है ये कि किसी आलिम के पास जाकर बैठा जाए, किसी अल्लाह वाले की सोहबत इख्तियार की जाए, है कुछ ऐसा प्रोग्राम। सोच लें ज़रा, गौर कर लें। अगर नहीं है तो ये ख़तरनाक बात है। ये बात अच्छी तरह समझ लें मुसलमान कि ये कोई हल्की फुल्की चलती फिरती बातें नहीं हैं, ये हमारे ईमान के मसले हैं। ये ज़िंदगी गुजारने का जो तरीका हमारा चल रहा है, ये हमारे ईमान के लिए ख़तरा बना हुआ है। और जो लोग अल्लाह से डर कर ज़िंदगी गुजारते हैं उनका ईमान सलामत रहता है। आज के जो हालात हैं, इन हालात में ईमान के लिए ख़तरे खड़े हैं और दुनिया की बड़ी ताकतों की तरफ से खड़े हैं, बड़ी और छोटी तमाम ताकतों की तरफ से खड़े हैं। उस ईमान को बचाने के लिए अल्लाह के कुछ बंदे दीन की शमा रोशन करते हैं। मुसलमान ये करते हैं कि उनकी तरफ देखना भी पसंद नहीं करते, तो काम कैसे चलेगा। हालात को बदलने के लिए अपने आप को बदलना पड़ेगा। बस दो तीन बातें कहकर इसी मजमून के सिलसिले में दुआ करेंगे। एक तो ये कि जब दुनिया के हालात को हम लोग देखते हैं तो वहीं ये सोच लेना चाहिए, भाई हालात तो परेशान कुन है ना, ठीक है आपके गांव में बड़ा अमन है, आपके चारों तरफ हिंदू भाई रहते हैं, उनके साथ आपके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, उनके आपके साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, लेकिन पूरे मुल्क के अंदर तो कुछ ना कुछ माहौल में गड़बड़ चल रही है ना, कुछ खतरात महसूस होते हैं, जान व माल के लिए, इज्जत व आबरू के लिए, मजहब व ईमान के लिए, कारोबार के लिए, हर चीज़ के लिए। ऐसे हालात में मुसलमानों को गौर करना चाहिए कि ये हालात पैदा क्यों हो रहे हैं। जो कुछ दुनिया में होता है वो तो अल्लाह ताला करते हैं, तो अल्लाह ताला क्यों ऐसा कर रहे हैं, या अल्लाह की मर्ज़ी से क्यों ऐसा हो रहा है। तो ये समझने की बात है कि हमारे अपने जो हालात हैं वो बहुत ज़्यादा ख़राब चल रहे हैं। हम जन्नत में जाने वाले काम नहीं कर रहे, हमारी अक्सरियत का हाल ये है कि हमने ऐसा जैसे कोई खुदा ना खास्ता, अल्लाह ना करे, तय कर रखा हो कि चाहे जहाँ भेज दे अल्लाह मियाँ, हम तो अपनी मर्ज़ी से ज़िंदगी गुजारेंगे, कुछ इस तरह की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मैं दो तीन बातें कहूँ, अगर आपको समझ में आए, बुरी ना लगे, अल्लाह करे बुरी ना, बुरी लगेगी भी तो फ़ायदा ही होगा, कुछ शायद तकलीफ़ होगी तो इसलाह होगी। मैं हिंदुस्तान भर में जाता हूँ तो दो तीन चार चीज़ें अपने मुसलमान भाइयों के दरमियान पाता हूँ, अल्लाह करे आपके यहाँ ना हो,
अगर है तो ख़त्म करने की कोशिश करें। नशा है तो नहीं आपके यहाँ? आपके यहाँ के जवान नशा तो नहीं करते? अगर ऐसा है तो बहुत मुबारकबाद, लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो फिर ठीक करने की कोशिश करें। पूरे मुल्क में शर्म की बात है यहाँ कहना। अल्लाह जाने आपको शर्म आएगी कहने से, लेकिन मुझे कहना चाहिए कि हिंदुस्तान का अगर जायज़ा लिया जाता है तो हमारे माहौल में नशा ज़्यादा चल रहा है। दूसरे सूदी कर्जा, कोई जगह नहीं बची हुई है हिंदुस्तान में जहां मैं गया और मैंने पूछा और वहां कोई सूदी कर्जे में दबा हुआ ना मिला हो। आपके यहाँ तो नहीं है? वैसे ही सर हिला रहे हो, पीछे लोग कह रहे हैं तुम्हें पता पता नहीं है कुछ। हमें मालूम है, सब जगह है, अच्छी से अच्छी आबादियों में है। इसी तरह से घरेलू झगड़े, आधे से ज्यादा घरों में झगड़े हैं या नहीं? क्यों हैं आखिर? क्यों नहीं सोचते कि झगड़े खत्म भी होने चाहिए, या ऐसी ही मुसीबत के साथ जीना अच्छा लगता है? मैं सीधी सीधी बात, मुख्तसर बात चूंकि मैं करना चाहता था, मुख्तसर ही बात कह रहा हूं कि इंसाफ की आदत डाल लो, झगड़े खत्म हो जाएंगे। क्या हमारे घरों में ये माहौल नहीं बना हुआ है कि बेटे और बहू में झगड़ा हो तो गलती किसकी होती है? हमेशा बहू की, बेटा ठीक है। और बेटी और दामाद में झगड़ा हो तो गलती किसकी? हमेशा दामाद की। ऐसा हो सकता है क्या? वो आदमी नहीं है क्या? अब आप गौर करें कि अगर माँ बाप ये तय कर लें कि हमारे घर में जिसकी गलती होगी हम उसकी गलती बताएंगे, बेटे की गलती होगी तो बहू का साथ देंगे, तो बताइए कि बहू आराम से रहेगी या नहीं? आपका साथ देगी या नहीं? लेकिन आप तो लड़ाई करके उसको अपने साथ करना चाहते हैं। बेटी की गलती हो, आप मान लें कि हाँ मेरी बेटी की गलती है, दामाद सही कह रहा है, तो बेटी का घर आबाद रहेगा या नहीं रहेगा? झगड़े खत्म होंगे या नहीं होंगे? गुस्से को पीने की आदत डाल लें तो रोजाना के जो झगड़े हैं, रोजाना की जो उलझने हैं, वो खत्म हो जाएंगी या नहीं? मगर नहीं साहब, हम करके नहीं देंगे। क्यों नहीं करेंगे? इसलिए कि ऐसी जगहों पे हम नहीं जाते जहां हमें इन चीज़ों की तरबियत मिलती है। उलमा के पास नहीं जाते, अल्लाह वालों के पास नहीं जाते। अपने हालात को ठीक करने के लिए हम कोई मेहनत नहीं करते। अब ये हमारे माहौल में मदरसे चल रहे हैं। इन मदरसों को अल्लाह जाने मुसलमानों ने क्या समझ रखा है। मैं जहाँ तक जानता हूँ, मौलाना आज़ाद साहब तसी करते हैं अगर गलती हो, मदरसों में पढ़ने वाले मुसलमानों के बच्चे 2% हैं, 98% बच्चे मदरसों से अलग हैं, सारे मिलकर। तो एक सवाल है कि जब अल्लाह ताला के यहाँ जन्नत में जाने के लिए नमाज वगैरह शर्त है, दीन पर अमल करना शर्त है, और 98% बच्चों ने कुरान ही नहीं पढ़ा है, तो वो नमाज बेचारे कैसे पढ़ेंगे? दीन नहीं सीखा है तो वो कैसे पढ़ेंगे? तो आपने क्या इंतज़ाम किया अपने बच्चों के दीन पर कायम रहने का? आप ये फिक्र करते हैं ना कि बच्चों को कोई परेशानी ना हो। माँ बाप ये चाहते हैं कि हमारे मरने से पहले सब बच्चों की शादी हो जाए, सबका रोजगार लग जाए, सबका घर बन जाए, ये तो चाहते हैं ना। कोशिश भी करते हैं, कुछ लोग कामयाब भी हो जाते हैं, और जो कामयाब हो जाते हैं वो बड़े खुश होते हैं कि जी अल्लाह ने सारे मसले हल कर दिए। ये नहीं सोचते कि एक सबसे बड़ा मसला अभी बाकी है, और वो ये है कि अल्लाह के यहाँ जाके क्या होगा। ये मसला ख्याल में नहीं आता। मुसलमान होने के बाद ये मसला जहन में ना आए, इसका क्या मतलब है? आखिर कैसा ईमान है हम लोगों का? हर माँ बाप को फिक्र है कि हमारे मरने के बाद हमारे बच्चे क्या करेंगे, ये फिक्र है। लेकिन ये फिक्र नहीं कि ये बच्चे खुद जब मरेंगे तो इनका क्या होगा, हमारे मरने के बाद बच्चों का क्या होगा, ये फिक्र है। बच्चों के मरने के बाद बच्चों का क्या होगा, ये फिक्र नहीं है। हम मुसलमान हैं, हमें अल्लाह ताला की तरफ से ये नेमत मिली हुई है कि हमारे दरमियान ये उलमा मेहनत करते हैं मदरसे कायम करने के लिए। और मैं एक बात और कह दूँ कि ये जो मेहनत करते हैं तो हकीकत में ये इनके रोज़गार का मसला नहीं है, चाहे इनको इससे तनख्वाह मिलती है मदरसे वालों को। क्यों? उसकी वजह ये है कि मदरसों की तनख्वाह तो मालूम है ना आपको कितनी होती है, मस्जिदों की और मदरसों की। आप सब उसमें दखल होता ही है, आपका कमेटी होगी यहाँ,
है ना कमेटी। हाँ तो कमेटी वालों की मर्जी के बगैर तो मोहतमिम साहब की तनख्वाह भी नहीं तय हो सकती, नाजिम साहब की तनख्वाह भी नहीं तय हो सकती, सबको पता है। सीधा सा एक सवाल है कि जितनी तनख्वाह मदरसे में मिल रही है इतनी तनख्वाह, ये लोग अगर मदरसे का काम ना करें दुकान कर लें तो इस तनख्वाह से दो चार गुना ज्यादा कमा लेंगे या नहीं, सवाल ये है। अल्लाह ताला पे एहसान नहीं करते, नहीं, अल्लाह का तो सब पर एहसान है, हम पर एहसान है, हमारा तो रुआ रुआ शुक्र अदा करता है, और हम मर मर के जिंदा हों और शुक्र अदा करें तो हक नहीं अदा होगा कि अल्लाह ने हमें इसमें लगाया, ये तो अलग मौजू है। आपसे कह रहे हैं, आपके सोचने की बात ये है कि ये लोग जो यहाँ अपने आप को मदरसों में घेर कर बैठ गए हैं, अगर ये पैसा कमाने के चक्कर में पड़ते तो ये इससे ज़्यादा कमाते या नहीं कमाते, इसका मतलब ये है कि हमारे लिए कुर्बानी दे रहे हैं, इनका हम पे एहसान है। मगर साहब मुसलमान का रवैया जो है वो है अपनी जगह, आपके यहाँ एक मदरसा लड़कों का पहले से चल रहा है और एक बच्चियों के मदरसे की बुनियाद रखी गई, माना कोई नाम जहन में आया, तुम बताओ, माहद आयशा लिल बनात, मौलाना आयशा साहब फरमा रहे हैं, मैं तायद करता हूँ, बहुत अच्छा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रात सहाबा में और अज़वाज मुतहरात में इल्म के एतबार से मुमताज़ हैं, तो उनकी निस्बत से मदरसे का नाम बहुत अच्छा है। तो ये लड़कियों का मदरसा कायम हुआ है, आप अपनी बच्चियों को भी पढ़ाएं और बच्चों को भी पढ़ाएं और बच्चों की तरबियत की फ़िक्र करें, और असल मसला है ईमान की फ़िक्र का, असल मसला है ये कि हम भी ईमान के साथ दुनिया से जाएं और हमारे बच्चे भी ईमान के साथ दुनिया से जाएं, और बाकी दुनिया में रहने के लिए किसी मुसलमान को ये बताना पड़े कि तुझे दुनिया में कैसे रहना है, ये तो अजीब बात है। मुसलमान के सामने दुनिया का सबसे खूबसूरत नमूना ज़िंदगी गुजारने का मौजूद है, हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत और हयात की शक्ल में। अभी मौलाना हुसैन साहब बयान कर रहे थे हुजूर की ज़िंदगी के वाक़यात, आपकी हयात तय्यबा के, इसी तरह हज़रत मौलाना और दूसरे हजरात ने भी बयान किया। आप गौर करें कि अगर कोई मुसलमान हुजूर अलैहिस्सलाम की सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारता है, और सुन्नत का मतलब क्या होता है कि उससे किसी को तकलीफ़ ना पहुँचे और वो अपना काम जिम्मेदारी के साथ कर रहा हो, तो ऐसे आदमी की वजह से सारे लोग सुकून महसूस करते हैं। फ़िलहाल जो हमारे हालात हैं वो अच्छे नहीं हैं, लेकिन जो लोग सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारते हैं उनके साथ क्या होता है, एक वाक़या मशहूर जो है वो सुना लेना काफ़ी है कि शेखुल इस्लाम हज़रत मौलाना सैयद हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह जेल में गए आज़ादी की तहरीक के ज़माने में, तो सहारनपुर के एक हिंदू लीडर थे पंडित सीताराम उनका नाम था, वो भी जेल में गए, एक साथ ही शायद दोनों गए, और एक ही बैरक में उनको रखा गया। लेकिन दो तीन दिन के बाद पंडित जी ने जेलर से चुपके से बात की और दूसरी बैरक में शिफ्ट हो गए। हज़रत को पता चला तो हज़रत ने जाकर उनसे मुलाकात की और कहा कि भाई आप मुझसे कुछ, आपको तकलीफ़ पहुंची है शायद, इसलिए आपने मेरे साथ रहना पसंद नहीं किया। तो पंडित जी हंसे और कहने लगे कि ऐसा नहीं है, बल्कि आपके साथ जो दो तीन दिन में रहा तो आपके अखलाक और आपका किरदार देख के मुझे ये अंदाज़ा हो गया कि अगर और दो चार दिन रहा तो मुसलमान भी होना पड़ेगा, आप ऐसी ज़िंदगी गुजारते हैं। ये है असल मेयार मुसलमानों के लिए, ये मेयार ज़िंदगी का, सुन्नत का ये अमल हमारी ज़िंदगियों में आ जाए तो आप सोचें कि हिंदुस्तान के हालात बदल नहीं जाएंगे। तो बस बदलने पर बात चल रही थी, अपने आप को बदलिए, शुरू यहीं से हुई थी, यहीं पर ख़त्म करते हैं कि अपने आप को बदलने की फ़िक्र कीजिए। ये मत समझिए कि हम तो ठीक ज़िंदगी गुजार रहे हैं, हम लोगों की जो सबसे बड़ी बीमारी है वो ये है कि हम में से हर आदमी अपने आप को अच्छा समझता है, हर आदमी ये समझे बैठा है कि मैं तो ठीक हूँ ये सारे ख़राब हैं, हर आदमी ने ये समझ रखा है, हर आदमी अपनी खराबियों पर नज़र डाले और अपने आप को ठीक करने की कोशिश करे। एक मेरे बहुत करीब तरीन हैं आलिम, उनका मुझसे बैत का ताल्लुक़ है, वो कहने लगे एक दिन कि हज़रत मेरी ज़िंदगी में फ़लाँ और फ़लाँ ये दो चीज़ें चल रही हैं, यानी ख़राबियाँ चल रही हैं, आप इनकी इसलाह के लिए कुछ कोशिश करें और बाकी तो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। मैंने कहा ये तीसरी ख़राबी है, दो तुम समझ रहे हो, तीसरी ये है कि ये समझ रहे हो कि और ठीक है सब,
इंसान बहुत कमज़ोर है, उसे अपनी बुराइयों पे नज़र रखनी चाहिए और अल्लाह से ये मांगना चाहिए कि मुझे अल्लाह ताला अच्छा मुसलमान बना दे। जो अच्छा मुसलमान होगा वो अच्छा इंसान होगा, और जो अच्छा इंसान होगा तो दुनिया के इंसान उससे खुश रहेंगे, दुनिया के इंसानों के साथ उसके मामलात अच्छे होंगे। तो बस ये दो तीन बातें मैंने मिलाकर एक साथ आपके सामने कह दी हैं। अल्लाह करे मुझे भी और आपको भी अमल की तौफीक हो, और कोशिश वही करें जो मैंने शुरू में कहा था कि आज के इस जलसे के बाद आपकी ज़िंदगी में कोई तब्दीली नज़र आनी चाहिए, और उसका रास्ता यही है कि हर आदमी गौर करे मेरी ज़िंदगी में क्या क्या गुनाह चल रहे हैं। कोई भी आदमी सारे गुनाह नहीं करता, एक दो गुनाह होते हैं हर आदमी की ज़िंदगी में, उनको छोड़ दो, तौबा कर लो उनसे और अल्लाह को राज़ी कर लो और जन्नत के मुस्तहिक बन जाओ। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक दे। आमीन। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।